स्कूल से आने के बाद मुझे लगा खुशबू सो गई है, लेकिन ये सोई नहीं थी, नाटक कर रही थी। ये डेकोरेशन ना मैंने किया है, इसे कर करके मेरे पैर दुख गए, इसलिए मैं नीचे बैठ गया और फोन चलाने लगा। पतली कमरिया मोरे आए हाय हाय, तिरछी नजरिया मोरे आए। इतना मेकअप करूंगी और इतना सुंदर दिखूंगी कि सब कोई मेरी तारीफ करेंगे। इट्स माय बर्थडे। एक्साइटेड हो मेरा लुक देखने के लिए? सो देख लो, ये है मेरा फाइनल लुक। अच्छी लग रही हूं ना मैं, प्रिंसेस जैसी? सभी लोग बोलो मुझे हैप्पी बर्थडे। ये रहा गाइस हमारा लुक। हमारे लिए कोई कपड़े लाया ही नहीं है। खुशबू का मेकअप वाला केक, क्योंकि खुशबू को मेकअप करना बहुत पसंद है। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू। खुशबू के बर्थडे के दिन मैंने खाया है ये दाल, और खाया है ये पापड़, और खाया है